मेरे मोहतरम भाई और बहनों, बहुत सारे बहन भाइयों ने एक सवाल पूछा था कि डॉक्टर साहब खुश्क खांसी का क्या इलाज है। मेरे भाई और मेरी बहनों, खुश्क खांसी के लिए 3 काम है। खुश्क खांसी के लिए हमें 3 काम करने हैं। सबसे पहला काम, हमें लंबा सजदा करना है। लंबा सजदा, ये लंबा सजदा हमारी खुश्क खांसी को कैसे ठीक करेगा, इसको समझना है। इंसान जब खड़ा होता है या बैठा होता है तो मेरे भाइयों, उसके जो लंग्स होते हैं ज़मीन में फोर्स ऑफ ग्रेविटी की वजह से वो सिर्फ 60 to 70% काम करते हैं। जब इंसान खड़े होने के बाद गोइंग पोजीशन में 90 के पोजीशन में आता है तो उसके लंग्स 70 to 80% काम करते हैं। मगर जब वही सजदा करता है उसके सारे लंग्स नीचे आ जाते हैं। जब उसके सारे लंग्स नीचे आ जाते हैं वो पूरे के पूरे खुल जाते हैं। 100% उसके फेफड़े काम करते हैं। अब फेफड़ों का काम क्या है? सांस लेना, ऑक्सीजन को इनहेल करना और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करना। अब ये जो ऑक्सीजन है, अब ये जब हमारे अंदर जाती है तो जो फेफड़ों में नालियां हैं, उन नालियों के आगे गुब्बारे हैं जिनको एल्वोलाइज कहते हैं। वो गुब्बारे उस हवा से भर जाते हैं। अब उन गुब्बारों में जब खून आता है, उन खून में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होती है और ऑक्सीजन का लेवल कम होता है। तो इन्फ्यूजन के प्रोसेस से वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड इंसान वो ब्लड जो है वो छोड़ देता है और उसमें से ऑक्सीजन को अपने अंदर जज्ब कर लेता है। अब जब खुश्क खांसी लगी है तो मेरे भाई और मेरी बहनों, ये जो सजदा है, ये जो सजदे का प्रोसेस है, ये ज़्यादा मिकदार में हमारे जिस्मों में ऑक्सीजन को दाखिल करने का सबब बनेगा। अब जब उसको ऑक्सीजन ज़्यादा मिलेगी, अब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके जिस्म को एनर्जी प्रोवाइड करेगा। तो खुश्क खांसी के लिए सबसे पहला काम लंबा सजदा करना है। दूसरा काम, मेरे भाई और मेरी बहनों, हमें खुश्क खांसी के लिए हर उस चीज से बचना है जो खुश्क खांसी का सबब बनती है। अब खुश्क खांसी क्यों होती है, उसके कुछ वजूहात हैं। ऐसी चीजें जो इंसान के रेस्पिरेटरी सिस्टम को मुतासर करती हैं। ऐसे जर्म्स, ऐसे वायरस जो इंसान के रेस्पिरेटरी ट्रैक को, रेस्पिरेटरी सिस्टम को इन्फेक्ट करते हैं। मेरे भाई और मेरी बहनों, ये खुश्क खांसी एलर्जी की सूरत में लोगों के अंदर आम है। ये खुश्क खांसी मौसम की तब्दीली की वजह से लोगों के अंदर पैदा होती है। ये खुश्क खांसी जब एक मौसम से हम दूसरे मौसम में दाखिल हो रहे होते हैं, गर्मी से जब सर्दी में निकलते हैं, जाते हैं, सर्दी से जब गर्मी में आते हैं, उस वक्त खुश्क खांसी होती है। मेरे भाई और मेरी बहनों, उस वक्त हमें उन चीज़ों से बचना चाहिए। हमें जब मौसम बदल रहा होता है, अपने जिस्म के इम्यून सिस्टम को कवी करना चाहिए। अपने इम्यून सिस्टम को कवी करने के लिए हमें ऐसी फूड लेनी चाहिए, ऐसी ग़िज़ा लेनी चाहिए, ऐसी चीज़ें लेनी चाहिए जो हमारी बॉडी में रेजिस्टेंट पावर को, इम्यून सिस्टम को कवी करती हैं, ताकत मुहैया करती हैं। मेरे भाई और मेरी बहनों, ताकत कौन सी चीजें देंगी? जो कुदरती हैं, जैसे विटामिन सी है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत हेल्थ देता है, एनर्जी देता है, कवी करता है। ये जितने हमारे किन्नू हैं, मौसमियाँ हैं, ग्रे फ्रूट्स हैं, ये हमारे इम्यून सिस्टम को एनर्जी देते हैं। मगर मेरे भाई और मेरी बहनों, यहाँ एक बात समझनी है, जब खांसी आ रही हो तो खट्टी चीज़
हमारे गले को इन्फेक्ट करती है। गले को ख़राब नहीं होने देना, गला ख़राब होगा, इरिटेशन होगी गले में, तो उसकी वजह से खांसी आएगी। हमें ऐसी चीज़ों से उस वक्त अपने आप को बचाना है, खट्टी चीज़ों से, ठंडी चीज़ों से, तेल वाली चीज़ों से, चकनाई वाली चीज़ों से हमें अपने आप को बचाना है। हमें अपने आप को उस वक्त हर उस चीज़ से बचाना है जो हमारे गले को, जो हमारे फेफड़ों को इन्फेक्ट करे, जो हमारे फेफड़ों के ऊपर, गले के ऊपर अफेक्ट करती हैं। उन चीज़ों से हमें अवॉइड करना है। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हमें खुश्क खांसी के लिए उन चीज़ों को इस्तेमाल करना चाहिए जो हमारे फेफड़ों को तक़वियत देती हैं, जो हमारे इस पूरे निज़ाम तनफ़ुस को, रेस्पिरेटरी सिस्टम को हेल्प देती हैं। बेहतरीन चीज़ जो खुश्क खांसी की है मेरे भाई और मेरी बहनों, उसके लिए शहद है। बेहतरीन चीज़ शहद है। अल्लाह सुब्हानो तआला ने कुरान में इस शहद के बारे में क्या फरमाया? शहद में शिफा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस कदर खूबसूरत शहद के बारे में, शहद की मक्खियों के बारे में जो तज़किरा किया, ये बंदोबस्त था हज़रत इंसान के लिए। किस तरह शहद की मक्खी शहद को अपने पेट में पैदा करती है, कैसे फूल से उसके रस को लाती है, किस तरह अपने पेट में रखते हुए उसको अपने छत्ते में रखती है। मेरे भाइयों और बहनों, खुश्क खांसी के लिए शहद बेहतरीन चीज़ है, काली मिर्च बेहतरीन चीज़ है। अल्लाह सुब्हानो तआला ने इस ब्लैक पेपर में चेस्ट इन्फेक्शन के लिए किस कदर बेनिफिट्स रखे हैं। मेरे भाई और मेरी बहनों, खुश्क खांसी के लिए अदरक, जिसको जिंजर कहते हैं, अरबी में जंजबील कहते हैं, रब ताला ने कुरान में इसी जंजबील के बारे में इरशाद फरमाया, जब जन्नती जन्नत में जाएंगे उनको पहला मशरूब जंजबील मिलेगा। खुश्क खांसी के लिए बेहतरीन चीज़ अदरक है। बेहतरीन चीज़ मेरे भाई और मेरी बहनों सिनामन है, दारचीनी। इन चीज़ों को इस्तेमाल कैसे करना है मेरे भाई और मेरी बहनों? शहद, 1 चम्मच शहद लो, उसमें चाय का आधा चम्मच काली मिर्च डालो, टेबल स्पून शहद लो, चाय का आधा चम्मच उसमें शहद डालो, उसको अच्छी तरह मिक्स करो, इसको लिक करो। बेहतरीन खुश्क खांसी की दवा है। शहद के अंदर अदरक का रस मिला के पियो, बेहतरीन ग़िज़ा है, बेहतरीन दवा है खुश्क खांसी के लिए। मेरे भाई और मेरी बहनों, शहद के अंदर दारचीनी को पीस के डालो, इसको लिक करो, बेहतरीन दवाई है खुश्क खांसी के लिए। मेरे भाई और मेरी बहनों, इन सारी चीज़ों का कावा बना के 2 कप पानी लो, उसमें 1 इंच का टुकड़ा अदरक का डालो। खांसी के लिए एक और बेहतरीन चीज़ लहसुन है। मेरे भाई और मेरी बहनों, उसमें 3 क्लोव लहसुन के डालो, 3 इंच की 3 डंडियां दालचीनी की डालो, उसको अच्छी तरह पकाओ। इन चीज़ों को इतना पकाओ 2 कप पानी 1 कप रह जाए, उसको छान लो, उसमें शहद मिलाओ। बेहतरीन ग़िज़ा है, बेहतरीन मशरूब है, बेहतरीन दवाई है, बेहतरीन कावा है खुश्क खांसी के लिए। मेरे भाई और मेरी बहनों, खुश्क खांसी के लिए बेहतरीन दवाई गुड़ है। गुड़ का इस्तेमाल करो। खुश्क खांसी आ रही है, कोई चीज़ मुयस्सर नहीं, सिर्फ गुड़ लेके उसको मुंह में रख के चूसो। अगर शुगर है तो शुगर के मरीज को गुड़ नहीं लेना चाहिए। वो ज़रा सा शहद ले, उसमें अदरक का रस मिलाए,
उसको मिक्स करे और उसको लिक करे। मेरे भाई और मेरी बहनों, शहद, काली मिर्च, अदरक, लहसुन, मेरे भाइयों दालचीनी, गुड़, ये बेहतरीन दवाई हैं खुश्क खांसी के लिए। एक चीज से बहुत ज्यादा बचना है, वो कुकिंग ऑयल है। मेरे भाई और मेरी बहनों, ये जो कुकिंग ऑयल है ये नालियों में जमता है। खुश्क खांसी के लिए हमें अपना खाना सरसों के तेल में पकाना चाहिए। खुश्क खांसी के लिए अपना खाना मिट्टी के बर्तन में पकाओ, सरसों के तेल में पकाओ। बेहतरीन इलाज है खुश्क खांसी का। खुश्क खांसी के लिए सजदा लंबा करो, लंबा सजदा करो। हर नमाज के बाद 10 मिनट का सजदा करो। खुश्क खांसी के लिए हर उस चीज से बचो जो खांसी का सबब बनती हैं। खुश्क खांसी के लिए अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत करो। खुश्क खांसी के लिए ऐसी चीजों का इंतखाब करो जो शहद है, गुड़ है, काली मिर्च है, अदरक है, लहसुन है, दालचीनी है। मेरे भाई और मेरी बहनों, ये वो चीज़ें हैं जो अल्लाह सुब्हानो ताला ने हमारे लिए पैदा की हैं। अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह सुब्हानो ताला हमें इन चीज़ों से मुस्तफ़ीद होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह से दुआ करते हैं जो कुछ कहा सुना अल्लाह इस पे अमल करने वाला बनाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।